अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हम आया है क्वेटा रेलवे स्टेशन और इधर से अभी हम टिकट लेगा और डायरेक्ट जाएगा पेशावर। ये रेलवे स्टेशन है और ये उसका बाज़ार है। ये हम जा रहे हैं पेशावर। ये दो आदमी जो सामने जा रहे हैं, ये दो वो हैं और एक मैं हूँ। ये रेलवे स्टेशन क्वेटा रेलवे स्टेशन है। ये हमारा दोस्त है दो और इसके साथ मैं भी हूँ। हम तीनों जा रहे हैं पेशावर। किधर जा रहे हैं? दो जा रहे हैं।